हाँ, कहाँ नाम आपका? सुमन। सुमन नाम है? अहरवाल। सुमन अहिवा। कहाँ से हो? बांधने से। बांधनी से? अच्छा, तहसील कहाँ है? सटई। जिला? छतरपुर। मध्य प्रदेश। अच्छा जी, ना आप आए थे बालक बच्चा है दवाई के लिए लगभग 1 आध महीना हो जब। हाँ। क्या तारीख है क्या ध्यान? तारीख को नहीं है ध्यान। चलो ठीक है, तारीख ध्यान नहीं है, तो लगभग 1 महीना के समथिंग हो। हाँ, 1 महीना में। अच्छा, तो मैं का अब सचू फायदा का समझ में आओ अपना? गर्दन तो थोड़ी बहुत जैसे पहले नहीं करत तो सब तो ठीक करन लगो। मतलब गायदन मतलब हाँ, पहले? नहीं करत तो वो हम साथ भी नहीं तो अब तो सही करन अच्छा, अब लगे। गायदन भी अब हम साले थे। हाँ। अच्छा हाथ पाँव भी वैसे चला ले तो औंधा हो जात। अच्छा, हाथ पाँव भी चला ली तो औंधे भी हो जाते। हाँ। अच्छा, पहले नहीं चला पाते जैसे जी हाथ पाँव जी हाँ। वैसे चला रहे होंगे हाँ। वगैरह, हाँ, पहले नहीं पहले चलाते। उंगलियां नहीं चलाते थे पहले। अच्छा, पहले उंगली नहीं चलाती और अब औंधे भी हो जाते हाँ। और पाँव भी मतलब। हाँ, अच्छा, पाँव फैला लेते। और बाकी लाल आर वगैरह? लारा रा पहले डाला तो अब नहीं डाला अच्छा, था। लाल भी नहीं डालते। अच्छा, और आँखें भी मतलब ज़्यादा तिरछी टाइप की हाँ। जवानी है, लेकिन पहले ज़्यादा आती थी। अब जी आपकी जो पुतली है ना, हाँ। पुतली भी सही तरीके मतलब उसे चलन लगी। हाँ। इक्का जाती पहले और लेटरिन वगैरह पतरियाँ लगी पहले से? हाँ, पहले से तो सही है लेकिन। अच्छा, और का फायदा तुम्हें समझ में देखा नहीं? और तो अभी वो मुँह ज़्यादा खुलू रात तो हाँ। अब मुँह बंद होने लगो। हाँ। अरे आप ऐसे लेटाइए। जैसे अपन ने ऐसे लिटा दो। हाँ, पहले जी पाँव नहीं सीधे करो करत तो। अच्छा जी, पाँव सीधे? अब सीधे कराने लगो। अच्छा, सीधे नहीं करती। हाँ। अब जी पाँव भी जैसे सीधे करने लगी हाँ। तो नाक में चलाने लगी। हाँ। और आवाज़ वगैरह? आवाज हाँ पहले से तो थोड़ी बहुत खुल गई आवाज। पहले से आवाज़ बड़ी है? हाँ। अच्छा अच्छा। घरे जाकर अब अपने नाक में गर्दन कर रहा था। अब बनाए सारा करो। ए काट नाया ना दे काट हमारा नहीं करा था पापा करा ना देख बाबू। देखो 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 मतलब वैसे कर ली थी। हाँ, हमसे ज़्यादा नहीं करती ये हाथ वगैरह ऐसे पहले उठाते पहले कब और ये उंगलियां उंगलियां नहीं चलाओ करत तो ना ऐसे सीधी करो करत तो हाँ सीधी सीधी कर ली ऐसे ही रहती है। मुट्ठी बांधे रात तो अच्छा, अब तो जैसे खोल ये- भी ली था ये- जे ऐसी उंगलियां चला ली सबरी। पहले नहीं चला पाओ तो पहले जो एक बस चला पाओ थी उंगलियां अब सभी उंगलियां चलाऊंगी। और आवाज भी मतलब पहले से। हाँ। बैठा लो आप। आज तारीख कितनी है? 22 है 24 25 तो नहीं? 25 25 अच्छा। हाँ 25 है 25 है। 25 तारीख है आज और महीना है 7वां हाँ। 2025। आज कैसे आप दवाई खिला रही हैं? तो ये हुआ तेल है, 4 प्रकार के तेल है, नाक में दवाई डाल गए हैं, जीभ में बीमारी है, काढ़ा है, एक तेल है जो 5 दिनों में एक बार पीना 5 दवाइयों भी खा भी है।